प्रेगनेंसी में कफ एंड कोल्ड होना एक बहुत ही कॉमन सिम्टम है। इसे आप घरेलू तरीके से कैसे ठीक करें, आइए समझ। गर्म पानी पीना है, अदरक की चाय लेना है, हल्दी वाला दूध लेना है, स्टीम लेना है, सलाइन नेजल ड्रॉप, विक्स वेपोरब, विक्स इनहेलर, बिटाडीन गार्गल और साथ ही खट्टा और ठंडा अवॉइड करना है। बुखार आने पर टैबलेट पैरासीटामोल ली जा सकती है जो क्रोसिन 500 या डोलो 650 नाम से मिल जाती है। इसे 8 घंटे के गैप में लिया जा सकता है। सर्दी होने पर टैबलेट सेट्रिजिन ली जा सकती है। इन सभी चीज़ों से आराम ना पड़ने पर एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ती है। एंटीबायोटिक आप अपने मन से नहीं लीजिए, आप अपने डॉक्टर की सलाह लीजिए।